बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं थोड़ा मेज़बान मोहम्मद रमज़ान और आप देख रहे हैं अवामी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल हमारा। और फेसबुक पे हमारा पेज है अवामी ट्रैक्टर शोरूम खुशाब के नाम से, तो इसको सब्सक्राइब की दरख्वास्त करते हैं। और आज आपको दिखाने लगे हैं 240 2017 मॉडल गुड कंडीशन में है। सारा व्यू करवाएंगे आपको। चेसी का कलर आपको अभी नजर आ रहा है, देख रहे हैं कि चेसी का कलर खुद चेक कर सकते हैं कि ये बहुत गुड कंडीशन में है। चेसी का कलर तकरीबन 13.5-14 पॉइंट है। ये 2017 मॉडल है। तो व्यूअर्स देख सकते हैं आप, इसका शो का कलर भी अच्छी हालत में है। ये मोटर गार्ड वगैरह देख सकते हैं, मोटी गार्ड। टायर तकरीबन 13-14 पॉइंट है, अपने जनवन टायरों में है। 13 पॉइंट पक्के टायर है, ज्यादा नहीं तो 13 पॉइंट है पक्के। उसके बाद पूरा टायर आपको दिखा दिया है, पूरा टायर की वीडियो। टायर बिल्कुल साफ बेदाग है। और ये रिम की सूरत हाल है, आप रिम की हालत देख सकते हैं, अच्छी गुड कंडीशन में है। और ये पूरा व्यू है, पूरा ट्रैक्टर की तस्वीर। शो का कलर भी बहुत अच्छा है। और टायरों का जो है ना, टायर पूरे आपको तकरीबन कोशिश करते हैं कि पूरा दिखा दिया है। तो उसके बाद आ जाते हैं हम ट्यूबों वगैरह पे। ट्यूब पे चाहे ट्यूबें ट्रैक्टर की चेक कर सकते हैं, अच्छी ट्यूबें हैं। लिंकें वगैरह भी साफ है, हुक नहीं ट्रैक्टर को लगी हुई। और दूसरी ट्यूब वगैरह लिंक वगैरह चेक कर सकते हैं। उसके बाद ये टायर वगैरह है, टायर वगैरह देख सकते हैं आप। ये 2017 मॉडल है, 240 2017 मॉडल। तो ये आपने टायर भी इसके देखे हैं, गुड कंडीशन के टायर हैं, बिल्कुल जबरदस्त कंडीशन है टायरों की भी। पूरे टायर दिखाते हैं। ये है एक थोड़ा काट वगैरह, लेकिन इसमें आर पार काट नहीं है, ज्यादा नहीं है, बस ये थोड़ा बाहर से है। आगे नहीं है, अंदर से नहीं है। तो आप अभी मडगार्ड वगैरह देखें, 12 मडगार्ड अच्छी हालत में है। और ये चेसी का कलर वगैरह चेक कर सकते हैं। और भाईजान साथ में ये बताते चले कि इसकी जो मालिक की डिमांड है वो 10.5 लाख रुपए है। और मौके पे कमी बेशी हो जाएगी। किसी भाई को चाहिए हो तो हमारे कांटेक्ट नंबर है, उस पर रब्ता कर सकता है। और ये इसका बाकी कलर वगैरह आप खुद देख सकते हैं, टायर वगैरह देख सकते हैं। तो आखिर में हमारी गुजारिश है कि हमारे यूट्यूब चैनल अवामी ऑफिशियल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। और हमारा फेसबुक पेज अवामी ट्रैक्टर शोरूम खुशाब के नाम से, उसको फॉलो कर लें। और शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। तो आपको अभी पूरा व्यू हो गया ट्रैक्टर का, तकरीबन आपने देख लिया भाई। अगर किसी बाइक की डिमांड है, किसी को चाहिए तो